क्रॉस करनी पड़ती है। मीठे मीठे मोटा छोड़ दो, 4-5 गियर पकड़ दो हाथ में। चप्पलों में हम लोग ट्रैकिंग कर रहे हैं। दिखा दो भाई, इतिहास में पहली बार हुआ हुआ है। इतिहास में पहली बार हो रखा है ऐसा। ट्रैकिंग कर रहे हैं वो भी 10 किलोमीटर की, दूध सागर की। अभी तो शुक्र मनाओ चप्पलें पहन रखी है, वरना नंगे पैर होते हैं। अब नहीं आते। अभी रेलवे ट्रैक पे चल रहे हैं। मीठा भाई साथ में है हमारे। सारे नौजवान फौज में भर्ती होंगे। और ये हमने एक फौज में घड़ियाल भी शामिल करा है। घड़ियाल हमारे आगे चल रहा है। घड़ियाल घड़ियाल रुकिए, मैं आपको क्लोज उससे दिखाता हूँ। पबजी वेट फॉर द घड़ियाल। वो चिंकी पुणे उतर जाते हैं। बस ये पुणे चलो पुणे लिख के जा रहे हैं। अबे आगे ले पहुंच गए। आगे पक्का आगे ना, आगे जीप का रूट वाटरफॉल नहीं है, फिर रूट है यहाँ से जाने का। कितनी दूर है यहाँ से? 7 किलोमीटर। अभी तक हम 3 किलोमीटर चले दोस्तों, और हमारी ऐसी हालत हो चुकी है। लंका लगी बड़ी भाई। ये भाई बहुत खुश था कि मैं 5 किलोमीटर चल चुका हूँ, बट यहाँ सुन के इसको रोने वाला हो रखा है। भैया बस यहाँ पे तेंदुए और वही है वाइट बफेलो, वाइल्ड बफेलो है, ब्लैक बेयर है, भालू भी है। हाँ जंगल पूरा उनका ही है ना। अभी आया बेटा। अगर आगे भाई फिर क्या हो सकता है? आगे लेट जाओ उसके बाद, और क्या जो करना कर ले यार। छोड़ते तो नहीं आएगी वैसे, बियर तो नहीं छोड़ता। बना के रखिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। चल मीठे, ओए मीठे क्या कर रहा है यार? अभी पानी कम है ना? हाँ बहुत कम है, जब इतना पानी
सागर। वन मोर। हाँ पीछे से भी दिखाओ आप इन सबको नजारा सारा। बस ये भाई लंका लग चुकी है इस टाइम पे, है ना। 20 किलोमीटर चल चुके, आगे का रास्ता नहीं समझ आ रहा है। आशा की किरण दिखिए। चलें आगे आप। चलो सुबह 12 बजे के चले और शाम को 7:30 बजे आप पहुँचे हैं। ठीक है भाई।